हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में आज एडीनेट कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये एक वायरलेस कीबोर्ड है और इसका क्या फीचर्स है, क्या इसका लुक देखने में कैसा लगता है अंदर से। तो आज की वीडियो आज इसी में टॉपिक है गाइज कि इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और आप देखिए इसका कैसा लुक है। और ये गाइज मुझे 250 प्राइस में मिला है और आप भी नियरेस्ट किसी शॉप से इससे आप बाय कर सकते हैं। बट गाइज इसका लुक देख लेते हैं कैसा लगता है इस कीबोर्ड का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा गाइज। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज जैसे देखते हैं अब इसका अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम। तो चलिए देख लेते हैं। जैसे कि आप सामने देख रहे होंगे इसका फ्रंट लुक, जैसे कि ये आपके सामने एडीनेट पावर ऑफ स्पीड लिखा हुआ है और ये एक वायरलेस है, आप देख रहे हैं। और इसका मॉडल नंबर AD510 है। और इसका कुछ हाईलाइट के बारे में देखते हैं तो लो कैप विन 98 कीबोर्ड चलता है और साइज 43 फीट लंबा और 2.5 इंच चौड़ाई है। जैसे ये इसकी लंबाई है गाइस 43 फीट और 2.5 इंच इसकी चौड़ाई है, आप देख रहे होंगे। और ये काफ़ी स्मूथ लगता है गाइस। चलिए इसकी बैक में देख लेते हैं कि तो जैसे गाइस आप देख रहे हैं बैक में भी लिखा हुआ इसके बारे में कुछ हाईलाइट। तो चलिए सब गाइस आप बाद में मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में क्या कैसा हाईलाइट है। चलिए पहले इसे ओपन करके आपको दिखा देते हैं। तो चलिए ओपन कर लेते हैं गाइस। ये गाइस जैसे देख रहे हैं मैंने ओपन कर लिया। रैपर एक साइड रख देता हूं मैं। ये है गाइस, चलिए देखिए पैकिंग काफ़ी मस्त है इसकी। तो गाइज ये देखिए काफ़ी स्मार्ट लग रहा है और काफ़ी स्मूथ भी है और काफ़ी स्लिम भी है। जैसे आप देख रहे हैं काफ़ी मतलब टाइपिंग करने में भी स्मूथ लगता है। और इसके साथ हमें एक मिल जाता है पेन ड्राइव, जो इसकी एक सॉफ्टवेयर होती है। इसे आपको सिर्फ क्या करना है, इसे माउस या नहीं सॉरी गाइज, इसे सीपीयू या अपने लैपटॉप से बस कनेक्ट कर देना और ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाता है। चलिए इसे साइड में रख लेते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे इसकी काफ़ी स्मार्ट लुक है गाइस। और बैक पैनल में देख लेते हैं तो ये देख रहे हैं गाइस यहाँ पे रिमोट वाली जो सेल होती है गाइस, इसमें 2 सेल पड़ेगा। ये देख लीजिए, जिसे आप देख रहे हैं यहाँ पे सेल डाली जाएगी। तो काफ़ी अच्छा लुक है गाइस। कम पैसे में भी है और काफ़ी बजट में भी है। तो आप इसे आराम से अपने नियर बाई शॉप से बाई कर सकते हैं और परचेस कर सकते हैं। और काफ़ी स्लिम दिया हुआ है इसकी की जो है गाइस, एकदम पानी के तरीके एक तरीके समझ लीजिए, कहते हैं ना बिल्कुल फास्ट। टाइपिंग करने में काफ़ी इजी है गाइस, बिल्कुल स्लिम की है, देख लीजिए गाइस। तो गाइस यही था इस कीबोर्ड की खासियत से आप अपने नियर बाई शॉप से खरीद सकते हैं। तो गाइस मैं बताऊंगा 250 रुपये में ये कोई ज़्यादा पैसा नहीं ले रहे हैं और काफ़ी अच्छी कीबोर्ड है गाइस। गाइस यही आज की वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाला था। तो गाइस आपको यह कीबोर्ड कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कमेंट करके। और गाइस यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू सो मच गाइस।